इस रिजॉर्ट में हम लोग रुके थे कारगिल में। अभी यहाँ से निकल रहे ले के लिए। दिस इज़ अराउंड 200 किलोमीटर्स। कुछ लोग निकल चुके हैं ऑलरेडी, 4 आई थिंक सो। अभी 4 बाइक आगे जा चुकी है। अबे बोल रहा लेफ्ट। ये लेफ्ट कैसे आना है अपने? इधर आना अपन। मैडम धक्का मारना। अरे धक्का मारने बोला, गिराने नहीं बोला उसको। ए इधर जाना है।
मजा आया ना? इधर साइड में कर लेना। ये अपन किधर आए हुए? ये मुंबई के वो माउंटेन क्या व्हाट इज दैट? व्यू क्या है? हाँ मजा आना चंडीगढ़। अरे मजा आएगा। हाँ, मैं तो देख ही नहीं रहा। मैं सिर्फ रोड पे देख रहा था। देखूंगा ना नीचे देखने का नहीं, नीचे देखें तेरा बैलेंस जाएगा। हाँ, सही बात है, ये सही बोल। नीचे देखना ही नहीं कभी, तेरा बैलेंस जाने लगेगा। मैं छोड़ दूंगा तुम कुछ भी मैं नहीं चला रहा। नीचे किलोमीटर तो रहेगा। And guys start putting this, huh? हाँ ड्राइव होने लगे। Roll in, best है, सस्ती and best। इसके आगे कोई नहीं, सब फेल है। ये टाइम हो रहा है 7:49, मतलब 8 बजने में सिर्फ 10 ही मिनट बाकी है क्योंकि इतना उजाला है यहाँ पे, काफ़ी ज़्यादा उजाला है। आई थिंक सो बिकॉज ये हाइट पे हम लोग आ गए इसकी वजह से। अभी यहाँ से ले दिखा रहा है अराउंड 50 किलोमीटर आई गेस। मेरी जो पूरी टीम है, टीम मतलब मेरा जो ग्रुप है राइडर्स का ग्रुप, वो आगे जा चुका है। मेरी बाइक एक्चुअली कार्बोरेटेड वर्जन है FZS, तो इसमें जब से मैं ये हाई ऑल्टीट्यूड्स में चला रहा हूँ इसमें पावर में काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो गया है। अभी देखो मेरा फुल थ्रोटल खुला है, लेकिन फिर भी RPMs 4000 के ऊपर जा ही नहीं रहा। कोई पोजीशन में इसको ऑक्सीजन लगता है, बराबर मिलता है तो फास्ट जाने लगती है, लेकिन फिर ड्रॉप हो जाती है। तो इसकी वजह से मैं काफ़ी पिछड़ गया हूँ। मेरे फ्रेंड लोग अगर कहीं टर्न वगैरह आता है जहाँ पे मेरे टर्न मिस करने के चांसेस है, तो वहाँ पे वो रुक जाते हैं, तब तक वो कंटिन्यू करते रहेंगे।